स्नोरिंग एंड स्लीप एपनिया इज अ मेजर हेल्थ हैजर्ड जो हम समझ नहीं रहे हैं कितना सीरियस है ये मैटर। आस्क अबाउट गुड हेल्थ, सब बोलेंगे मैं एक्सरसाइज करता हूँ, मैं जंक फूड नहीं खाता, बट वन ऑफ द वेरी क्रिटिकल एस्पेक्ट्स ऑफ गुड हेल्थ इज गुड स्लीप, विच इज समथिंग वी इग्नोर। तो रात को 10-10, 11-11 बजे तक हम अपने प्रोग्राम्स देखते रहते हैं या कुछ डिले करते हैं अपना स्लीप। तो जो नेचुरल सर्केडियन रिदम है कि जब सनसेट हुआ उसके थोड़े टाइम के बाद सोना, जब सनराइज हुआ तो उसके अराउंड वेकअप करना, दैट इज नॉर्मल सर्केडियन रिदम। योर बॉडी इज हेल्दीएस्ट व्हेन यू फॉलो दैट। इफ यू डू नॉट फॉलो द सर्केडियन रिदम, आपकी स्लीप डिस्टर्ब होती है। एंड स्लीपिंग इज ऑल्सो पार्ट ऑफ व्हाट वी डू, बिकॉज स्लीप एपनिया सबसे पहले ईयर, नोज एंड थ्रोट से शुरू होता है।